अगर आपको भी ये लगता था कि हिकअप यानी हिचकी आपको किसी के याद करने की वजह से आ रही है तो मुबारक हो, तुम्हारे बचपन से काटा जा रहा है। देखो सिंपली कहा जाए तो हमें हिचकी हमारे डायफ्राम के एबनॉर्मल मूवमेंट की वजह से आती है और डायफ्राम हमारे शरीर की वो मसल होती है जो कि हमें सांस लेने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। एंड हमको हिकअप यानी हिचकी तब आती है जब हमारा डायफ्राम अच्छे से कॉन्ट्रैक्ट या फिर रिलैक्स नहीं कर पाता है और ये हमारे साथ तब घटित होता है जब हम बहुत जल्दी से खाना खा लेते हैं या तो अल्कोहल या फिर कार्बोनेटेड ड्रिंक्स को बहुत ज्यादा अमाउंट में कंज्यूम कर लेते हैं। देखो वैसे तो हिचकी नॉर्मल होती है, ये थोड़ी देर के लिए आती है और फिर चली जाती है, लेकिन बहुत रेयरली केसेस में अगर ये आपको कुछ दिनों से हो रही है तो इससे आपको वेट लॉस और एक्सट्रीम टायर्डनेस भी फील हो सकती है।